हेलो गाइस, तो आज पावर स्टिक ठीक करने के लिए भैया लेके आए हुए थे, तो लेके आए हैं। तो आज हम चेक करते हैं इसको, तो सीरीज में लगा के चेक करेंगे पहले। ये देखिए नहीं चल रहा है, मतलब इसमें कहीं ना कहीं तो फॉल्ट है। तो ये फॉल्ट यहाँ पे निकलता है, देखो तार शॉर्ट हो रखी है, तो इसका हम प्लग चेंज करेंगे। इस तरीके से प्लग को चेंज कर लेना है। सीरीज में लगा कर हमने चेक कर लिया था। इसके बाद आप पावर स्टिक को सीरीज में लगा के चेक करा के दिखाएंगे आपको किस तरीके से चालू हो जाएगी। तो अब इसको हम सीरीज में लगा के चेक करेंगे। ये देखिए बड़ा वाला भैया लेके आए, बड़ा वाला पावर स्टिक, वो भी टमाटर ठीक हो गया है, बिल्कुल ठीक है। इसमें भी लगा कर हम चेक कर लेते हैं, ये ठीक हो गया। तो ये देखिए सीरीज में चालू हो गया, मुझे बता रहा है कि ठीक है। यस, ओके।